सुबह सुबह इससे अलौकिक दृश्य कुछ हो ही नहीं सकता है। देखिए कितने तोते और कबूतर मिलजुल कर दाना चुग रहे हैं। सुबह सुबह घर के आंगन में इतनी सारी चिड़िया देखकर मन वैसे ही मंत्रमुग्ध हो जाता है। और आज तो ये मुझे देखकर उड़ भी नहीं रहे हैं, आराम से दाना चुग रहे हैं। देखिए कितना अच्छा, और उड़ गए भर्र से, थोड़ी सी आहट और उड़ जाते हैं। और एक ये बैठा हुआ है और ये भी अभी उड़कर तार में बैठ गया है। यहाँ सब बैठे हुए हैं चिड़िया, देखिए कितने दिखाई दे रहे होंगे हरे हरे। और फिर आए, ये सिलसिला मेरे यहाँ दिन भर चलता रहता है। और ये देखिए अब बहुत ही सुंदर अद्भुत दृश्य है। कितना आए और फिर उड़ गए।